नमस्कार। इजी आयुर्वेद में आपका स्वागत है। आज का सवाल है, मैं अस्थमा से पीड़ित हूँ और स्टीरॉयड इन्हेलर ले रही हूँ, लेकिन जब भी मुझे सर्दी या खांसी होती है तो मेरी माँ हमेशा मुझे अगस्त्य रसायन देती है। इस दवा से मुझे बहुत राहत मिलती है। क्या आपको लगता है कि मैं इसका लंबे समय तक इस्तेमाल करके धीरे से स्टीरॉयड इन्हेलर का सेवन छोड़ सकती हूँ? आपके अनुभव में क्या किसी ने पहले ऐसा कुछ किया है? अगस्त्य रसायन हर्बल जैम के रूप में एक बहुत प्रसिद्ध आयुर्वेदिक दवा है, जिसका उपयोग अस्थमा और कई अन्य श्वसन रोगों के उपचार में किया जाता है। जैसे कि नाम इंगित करता है, यह रसायन या कायकल्प के रूप में कार्य करता है और दीर्घकालिक उपयोग के लिए बहुत सुरक्षित है। रसायन प्रत्यय के साथ समाप्त होने वाली दवाओं को लंबे समय तक लिया जा सकता है। उदाहरण के लिए अश्वगंध रसायन, ब्रह्म रसायन, कुष्मांड रसायन आदि। ये आपके डॉक्टर की सलाह के आधार पर 1 से 3 महीने की लंबी अवधि के लिए लिया जा सकता है। अगस्त्य रसायनों में दशमूल या 10 जड़ी बूटियों की जोड़ों का समूह एक महत्वपूर्ण पदार्थ है। यह सूजन और छाती से संबंधित बीमारियों में बहुत प्रभावी ढंग से काम करता है। दशमूल के अलावा अगस्त्य रसायन में कई अन्य तत्व हैं, जैसे बला, हिप्पली, हरद, जौ, घी, तिल का तेल, शहद आदि। अब हम अगस्त्य रसायन के फायदों के बारे में जानेंगे। अष्टांग हृदय के अनुसार पंचकासन क्षयम श्वासम सहिद्मम विषम ज्वरम। अगस्त्य रसायन को पंचकासन खांसी के 5 प्रकार, क्षयम दुर्बलता, शरीर के ऊतकों की हानि जैसे टीबी में होता है, श्वासम यानी श्वास लेने में दिक्कत, सहिद्मम हिचकी, विषम ज्वरम रुक रुक कर आने वाले बुखार आदि के उपचार में उपयोगी है। यह श्वसन शक्ति में सुधार करने में मदद करता है। कई तीव्र और पुराने श्वसन विकारों का इलाज करता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। अस्थमा और टीबी के इलाज में बहुत प्रभावकारी है। अगस्त्य हरितकी पर इसके चिकित्सीय कार्यों का मूल्यांकन करने के लिए एक शोध अध्ययन किया गया है। अब प्रश्न के मुख्य भाग पर आते हैं। क्या इसे लंबी अवधि के लिए लिया जा सकता है? हाँ, यह दवा केवल आयुर्वेदिक चिकित्सक की देखरेख में लंबी अवधि के लिए ली जा सकती है। अगस्त्य रसायन यदि लंबी अवधि के लिए लिया जाता है तो श्वास से संबंधित बीमारियों के लिए टॉनिक के रूप में कार्य करता है और यह अस्थमा के हमलों और आवृत्ति को कम करता है। सवाल में अगस्त्य रसायन के लंबे समय तक सेवन के बाद स्टीरॉयड इन्हेलर्स के सेवन को रोकने के बारे में एक प्रश्न है। सिर्फ इस दवा को लेने से इस बीमारी का निवारण नहीं हो सकता है, लेकिन यह अस्थमा के हमलों के लक्षणों और तीव्रता को कम करने में बहुत प्रभावी है। इसलिए एक अच्छे आयुर्वेदिक उपचार के साथ आप निश्चित रूप से 1 से 2 महीने की अवधि में स्टेरॉयड इन्हेलर की आवृत्ति को कम कर सकते हैं। कृपया आयुर्वेद वैद्य से सलाह लेकर आगे बढ़िए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आयुर्वेद के प्रचार प्रसार के हमारे इस प्रयास को प्रोत्साहित करने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाइए। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। धन्यवाद।